خاصے میں گریٹ فلڈ کی جو کہ حضرت نوح علیہ السلام کی ہے, وہ آپ کہیں بھی جائیں کسی بھی سویلائزیشن کی بات کریں, چاہے وہ سمیرینز ہوں, چاہے وہ ساؤتھ امریکن جو نہیں پرانے انشنٹ جو نہیں سویلائزیشن ہو, یا وہ آسٹریلین سویلائزیشن ہو, سب جگہ اس گریٹ فلڈ کے بارے میں ذکر ہے. اور اگر آپ سائنٹیفکلی بھی اس کو بیک ٹریک کریں تو 12,000 سال پہلے جو آئس کیپ تھا نارتھن پول پہ, جب آئس کیپ جو تھا جو وہ پگھلنا شروع ہوا ہے تو وہ ایک دم سے نہیں پگھلا تھا, اسے کیا کیا کہ پہلے وہ انر جو سرکل تھا انر سائڈ سے جو پگھلنا شروع ہوا, بیچ میں سے پگھلنا شروع ہوا, اسے ایک وال جو ایج کے اوپر کریٹ کر دی تھی, اور تھوڑے ٹائم کے بعد جب وہ پانی بہت زیادہ اکٹھا ہو گیا تو وال ایک دم بیریئر ایک دم ٹوٹا, اور اس نے جو پورا ایج پورے کوریرس کے اندر پورے پلانٹ کے اوپر جو 30-40 فیٹ اس نے پانی کا سی لیول جو اسے بڑھا دیا, اور وہی گریٹ فلڈ کا ذکر ہر جگہ پہ. میں چیخوں گا نا اس وقت تو محلے والے آ جائیں گے, رات ہو رہی ہے وہاں پہ, چیخے نہیں کھل کے نہ گئے آپ ابھی. چلے یار ہم پوڈ کاسٹ اسٹارٹ کریں. اور اچھا میں نے بڑی انٹرسٹنگ قسم کی ایک ریسرچ پڑھی ہے, ایک سائنٹسٹ ہیں جنہوں نے ایک ریسرچ دی ہے جو آج کل واٹس ایپ پہ بڑی ہر جگہ پہ شیئر ہو رہی ہے کہ جی ہیومنز آر ناٹ فرام دی ارتھ, یہ کچھ ایلینز ہیں. آپ نے پڑھی وہ ریسرچ؟ آپ یعنی انسان جو ہم لوگ جو ہیں, کوئی ایلین ہے کہیں اور سے آئے ہیں اس زمین پر, تو کیا یہ صحیح ہے یا آپ کے خیال میں؟ ان کے کہنے کا مطلب یہ کہ ایولیوشن نہیں ہے, آئی مین ایولیوشن سے, ہاں بالکل وہ صاحب ایولیوشن کے اگینسٹ ہیں. ایلس سلور پتہ نہیں کیا نام ہے ان کا یار, میں نام آپ کو ذرا دیکھ کے بتاؤں گا. اچھا انہوں نے یہ پوری ریسرچ بتائی ہے کہ جی ہیومنز آر ناٹ فرام دی ارتھ, دے آر ہم لوگ جو ہے وہ کسی اور پلانٹ سے آئے ہیں, اور اس میں پوری ہے کہ جی ہمارے جو ایٹماسفیئر ہے اور کلائمیٹ کے حساب سے نہ ہماری اسکن ہے نہ ہم ہماری باڈی ٹائپ اس طرح کی نہیں ہے کہ جس میں ہم جو ہے وہ انٹرسٹنگ ہے. میرا تو بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. اچھا مجھے اس طرح کی ایک تھیوری معلوم ہے لیکن وہ ٹوٹلی ڈفرنٹ چیز ہے. وہ بھی پروف یہ کرتی ہے کہ ہم ہیں تو اسی کرس کے جو انہیبیٹنٹس ہیں, لیکن ان کا کہنے کا مقصد ہم لوگ جو انفیوز ہوئے ہیں ایلین ڈی این اے سے. اچھا آپ کو, ہاں اب وہ ٹوٹلی ڈفرنٹ کہانی ہے. تو آپ جو بتا رہے ہیں تھیوری, وہ ابھی ریسنٹ تھیوری ہے یا میں پہلے سے انہوں نے تھیوری کو دی گئی ہے؟ ابھی میں نے ریسنٹلی پڑھی ہے, کوئی آئی تھنک اگر میں نام غلط نہیں لے رہا ڈاکٹر ایلس سلور کوئی ہے جنہوں نے کہا ہے کہ جی ہیومنز آر ایکچولی فرام سم ویئر ایلس, اور وہ ان کا ارتھ سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ کسی اور پلانٹ سے آئے ہیں. اچھا خیر آپ کا آپ کو بتاؤں کہ ہمارے جو کروموزومز ہیں نا وہ 23 کروموزوم پیئرز ہوتے ہیں ہمارے, جس میں سے آئی مین 22 ہماری جو نہیں نارمل جینس کی, 23 جو نہیں ایکس وائی جو کہ پہلے لوگ بولتے تھے کہ آئی مین آپ کا میل اور فیمیل کو وہ کرنے کے نہیں ہوتا ہے. نارملی پوری جتنی بھی دنیا میں اور دوسری جو زندہ مخلوقات ہیں ان کے ڈی این اے, جس طرح گریٹ ایپس ہیں, گریٹ ایپس کے جو ڈی این اے وہ 24 ہے, ان کے ڈی این اے کے جو کروموزومز ہیں وہ 24 ہیں. اور ایولیوشن ہی کہتی ہے کہ کسی پوائنٹ کے اوپر آ کے ہمارا جو نہیں دو جو کروموزوم تھے وہ فیوز ہو گئے, جس کو اس کا نام ایولیوشن ان فیوژن کہتے ہیں. اسی طرح نام نہیں آتا اس کی ٹرمنالوجی, میں خود جینیٹکس نہیں ہوں, تو وہ انفیوژن ہوا تھا. اور کروموزوم نمبر 2 جو ہے ہمارا وہ اس انفیوژن کے نتیجے میں پیدا ہوا.
जिसको अब लोग कहते हैं कि ये एलियन जीन है, क्योंकि एलियन क्यों जीन कहते हैं कि दुनिया में कहीं भी किसी और मखलूक की मखलूक के जो नहीं है वो जीन नहीं पाया जाता, वो क्रोमोसोम नहीं पाया जाता जो कि हमारे अंदर सेकंड क्रोमोसोम है, जो ये इत्तेफाक क्या है या क्या क्या जिसका जो उसकी पावर है या जो क्रोमोसोम जो डिफाइन करता है वो हमारा कॉर्टेक्स डिफाइन करता है, जिससे इमोशंस, लव, हेट, लॉजिक, ये सब चीजें जो प्रूफ करनी के जो चीजें जो बनाती है वो बनाते हैं क्रोमोसोम 2, और वो जो नहीं है आपका हमारा जो नहीं है हमारा अपना नहीं है, वो इन्फ्यूजन है। लेकिन अगर आप एक आपने सुमेरियंस के बारे में पढ़ा आपने कभी? बिल्कुल, मैंने सुमेरियंस के बारे में और काफी सारी रिसर्च मैंने पढ़ी है सुमेरियंस के बारे में, और उसके अलावा तो सुमेरियंस सुमेरियन टेक्स्ट के अंदर जो थे बेसिकली, हाँ राइट राइट, सुमेरियन टेक्स्ट के अंदर ये चीज है कि हम एक्चुअली एलियन जेनेटिकल इंजीनियरिंग के यानी कि उसकी इंजीनियरिंग का नतीजा है, यानी कि उन्होंने हमारे डीएनए को जेनेटिकली जो नहीं इम्प्रूव किया या जो नहीं उसको मॉडिफाई किया, और जो उसके नतीजे में हम लोग पैदा हुए जो कि डीएनए 2 जो नहीं वो सुमेरियन की थ्योरी। तो मे भी हो सकता है कि उन डॉक्टर ने या जो साइंटिस्ट ने उधर से वो हम जो होमो सेपियंस पे जो आए हैं वो उस वजह से आए कि वो एक हाँ एक जो नहीं एक एक लिंक मिस है, वो जो एवोल्यूशन के अंदर वो लिंक जो नहीं मिस है, और वो लिंक है आपका ग्रेट एप्स जिसे आप कह लें उससे लेके आपका जो ह्यूमनिफाइड जो फॉर्म है हमारी उसके अंदर जो नहीं एक एक लिंक मिसिंग है। तो वो लिंक और जो उसकी जो स्पीड है ना चेंजिंग की, वो जो रेगुलर एवोल्यूशन का प्रोसेस था उससे काफी फास्ट है, काफी जल्दी हम लोगों ने वो चेंज मूव किए, और उसके नहीं कहते हैं कि कुछ जेनेटिकली जो नहीं कुछ चीज मॉडिफाई की गई है इंसान के अंदर जो कि एकदम से वो चेंज होके इस तरह का चीज बन गया जो कि अब सोच भी रहा है, लॉजिक भी कर रहा है। क्योंकि अगर आप इन लोगों को इन सब चीजों को देखें ना, आप कॉन्टेक्स्ट में रखें तो मेक सेंस भी करती है थोड़ी बहुत आपका। लेकिन जो सुमेरियन कहते हैं कि आपका वो एलियन आए थे अनुनाकीस, अच्छा अनुनाकीस के ऊपर बात कर अनुनाकी ज्यादा मेरे ख्याल से, क्योंकि सुमेरियन टेक्स्ट को समझने के लिए हमें अनुनाकीस को समझना पड़ेगा। सुमेरियन और अनुनाकीस अगर आप देखें, ये जितनी भी हमारी पुरानी सिविलाइजेशन है, ये बड़ी हैरानकुन बात है और ये बिल्कुल सच्ची बात है कि सब में एडम और ईव का जो और जो हजरत नूह अलैहि सलाम और आई थिंक अब्राहमिक रिलीजन्स की भी उसमें हमें कई कई पॉइंट्स मिलते हैं। तो वो जो अभी आपके ये जो सारी स्टोरी है हमारी खासतौर पर ग्रेट फ्लड की जो कि हजरत नूह अलैहि सलाम की है, वो आप कहीं भी जाएं किसी भी सिविलाइजेशन की बात करें, चाहे वो सुमेरियंस हो, चाहे वो साउथ अमेरिकन जो नहीं पुराने एंशिएंट जो नहीं सिविलाइजेशन हो, या वो ऑस्ट्रेलियन सिविलाइजेशन हो, सब जगह उस ग्रेट फ्लड के बारे में जिक्र है। और अगर आप साइंटिफिकली भी इसको बैक ट्रैक करें तो 12,000 साल पहले जो आइस कैप था नॉर्दर्न पोल पर, जब आइस कैप जो था जो पिघलना शुरू हुआ है, तो वो एकदम से नहीं पिघला था, उसे क्या किया कि पहले वो इनर जो सर्कल था इनर साइड से जो नहीं पिघलना शुरू हुआ, बीच में से पिघलना शुरू हुआ, उसे एक वॉल जो नहीं एज के ऊपर क्रिएट कर दी थी, और थोड़े टाइम के बाद जब वो पानी बहुत ज्यादा अंदर इकट्ठा हो गया तो वॉल एकदम बैरियर एकदम टूटा, और उसने जो नहीं पूरा एज पूरे कोरियर्स के अंदर पूरे प्लैनेट के ऊपर जो 30-40 feet उसने पानी का सी लेवल जो नहीं उसे बढ़ा दिया, और वही ग्रेट फ्लड का जिक्र हर जगह पे है। जितने लोग भाई वो सब सुन लें जो नहीं मानते कि ये जी कुरान में क्या लिखा हुआ है, और ये बात हर स्क्रिप्चर में हर पुराने टैबलेट में लिखी हुई है अब्राहमिक रिलीजन के बारे में, हजरत नूह अलैहि सलाम के बारे में, एडम एंड ईव के बारे में। तो भाइयों जो नहीं समझते ना इसको, वो जरा अकल से काम लें। लेकिन खैर थोड़ा बहुत नैरेटिव डिफरेंट है हर किसी का नैरेटिव। इसकी जो फिलॉसफी थी ना यार, उस पे आप जरा बात करें ना, ये था क्या, ये चक्कर क्या है, वाकई में हम लोग कहीं और से आए, कोई साइंटिस्ट आए थे क्या? अच्छा हाँ, वो मैं बात किया तो बीच में रह गई। तो जो क्रोमोसोम 2 है जो हमारा जो कि एलियन क्रोमोसोम आप कह सकते हैं, जिसने हमें ये सब इमोशंस और ये सब लॉजिक सिखाई है, वो एक्चुअली उसका जिक्र सुमेरियन टेक्स्ट के अंदर है। हुआ ये था कि अनुनाकीस जो कि सुमेरियन गॉड्स थे, उनका जिक्र होता है आपका, वो अपने उसमें कहते हैं कि वो आसमान के रहने वाले अनुनाकीस, यानी ये वो लोग जो कि आसमानों से हैं, उनकी का मतलब ये है, आई मीन आपके आसमानों से आए। तो और ये भी कहा जाता है, सॉरी आपके इंटरप्ट कर रहा हूं, प्लैनेट एक्स
से कहीं हाँ प्लैनेट एक्स तो खैर अब नहीं उसकी टर्म है प्लैनेट एक्स वो क्या है कि अब जो ये वहां से कुछ 6-7 महीने पहले या साल पहले नासा ने डिस्कवर किया कि एक हमारा सिस्टर प्लैनेट हमारे सोलर सिस्टम से बाहर मौजूद है बिल्कुल अर्थ जैसा अर्थ जैसा सो प्लैनेट एक्स कहा गया उनके टेक्स के अंदर कहते हैं निबुरु निबुरु कहा गया और उसका नाम रखा गया अच्छा एक बड़े मजे की बात है अगर आप उधर की जो टैबलेट्स मिली है सुमेरियन टैबलेट्स मिली उसमें देखें जहां पर उन्होंने अनुनाकिस का जिक्र किया है तो उसमें जो आसमान दिखाया गया और मैं भी आपके साथ शेयर करूंगा वो स्लाइड आसमान जो दिखाया गया उसमें पूरा सोलर सिस्टम जो जैसा है हमारा वैसा सोलर सिस्टम उसमें मौजूद है और उसके अंदर सारे प्लैनेट्स जो है सूरज समेत ये उस दौर की बात है जब आपका हमें पता ही नहीं था कि भाई हम समझते थे कि दुनिया सूरज है और ये चांद है हमारे के घूमते हैं और दुनिया फ्लैट है ये तो कुछ 100 साल पहली बात है कि अच्छा, हम मेरे ख्याल से हम यही समझते ना हमारे साइंटिस्ट हम समझते हैं शायद हम तरक्की की उस मंजिल पर पहुंचे हैं अब जाके एक्चुअली पिछले जितनी सिविलाइजेशन गुजरी है मायांस और सुमेरियंस और जितनी भी वो एक्चुअली अपने इंटेलेक्ट लेवल पे हमसे कहीं बहुत आगे थी आप देखे ना आज तक नहीं पता चला यार पिरामिड्स किस तरह बने हैं और ये हैरान कर बात है हाँ वो यही बात है कि मैंने आपकी ये सारी जो कहानी है आई मीन अगर ये आप इसको डॉट से डॉट मिलाएं तो ये एंशिएंट इजिप्ट सुमेरियन और हमारे इंडस वैली कहीं ना कहीं किसी ना किसी जगह पे इनके जो कड़ियां मिलती है मोहनजोदड़ो हमारा मोहनजोदड़ो और हड़प्पा जो है हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जो है उसकी भी जो आपका लिंक आपका कहीं ना कहीं सुमेरियन उससे मिलता है लेकर अगर उसके वो वापस आए अनुनाकिस के ऊपर तो वो कह रहे हैं कि अनुनाकी आए थे किस कुछ 100 साल पहले जो भी हजारों साल पहले वहां से उतरे यहाँ पे इस दुनिया में आए वो सोना तलाश करने के लिए क्योंकि उनके अपने अनु कोई गॉड था अनु कोई गॉड था जो के उसके वो थे फॉलोअर्स जो अनुनाकिस थे जो बेसिकली आजकल की जबान में बोला जाए तो एस्ट्रोनॉट्स थे जो वहां से एस्ट्रोनॉट्स थे ना जो किसी और प्लैनेट से आए थे सोना तलाश करने यहाँ जमीन पे तो हो सकता है उस तरह उससे भी कह सकते हैं कि सोना तलाश करने के लिए एस्ट्रोनॉट्स आए थे लेकिन उनकी असल में वजह क्या होगी मैंने यहाँ पे आने की तो आज जो नहीं है साइंस ये कहती है कि हमारे यहाँ जो नहीं है जो रिपेयर करने की जरूरत है वो उस लेयर की रिपेयर करनी होता है तो हो सकता है कि ये डस्ट गोल्ड डस्ट जो इनको चाहिए उनको अपने जो नहीं है जो एनवायरमेंट उसको रिपेयर करनी एनीवेज जो भी हो जाती क्योंकि वो लोग सोना तलाश करने के लिए यहाँ पे आए थे तो वो किसी ना किसी और मीडियम या किसी तश्तरी में या किसी यूएफओ में बैठ के आए हैं यहाँ पे तो उनके पास यहाँ पे काम करने वाले लोग नहीं थे उनके साथ स्पेसशिप पे आए वो छोटी या किसी चीज में आए होंगे ना मैंने आपको कोई ऐसे पूरा उनकी पूरी कॉम आ गई देखे ना उसमें पर लगे हुए बंदों के हाँ राइट राइट जमीन पे आए फिर तो यहाँ पे आए और यहाँ पे आके उनको सबसे ज्यादा जरूरत जिस चीज की पड़ी वो पड़ी लेबर की उनको लेबर चाहिए था तो उन्होंने ये किया कि उस वक्त जो सबसे ज्यादा उनको बेहतर चीज जो जानवर लगा कि जो कि जिसके ऊपर जो नहीं आपका वो जिसको लेबर के तौर पे काम कर सकते थे वो उनको ग्रेट एप्स लगे जो कि उस जमाने में यहाँ पे थे ग्रेट एप्स ही होंगे तो मैंने आपका कुछ हमारी जैसी को फॉर्म थी तो उन्होंने उसको बंदर थे तो उन्होंने उसको लेके उन्होंने उसके उसको जेनेटिकली मॉडिफाई करना शुरू किया अब उन्होंने कहीं पे जो नहीं है आपका कभी उसके डीएनए के साथ जो नहीं है उन्होंने किसी हाथी का जो नहीं डीएनए लगा दिया जिसकी मिसाल आपको इंडियन मिथोलॉजी में मिलती है किसी के जो नहीं है कभी उन्होंने जो नहीं है हाथ बंदर के साथ या एप के साथ जो नहीं उन्होंने किसी और के साथ चील का तो आपको हाँ चील का मुंह लगा दिया तो ये मिथोलॉजी के हर मिथोलॉजी के अंदर आपको ये चीजें नजर आएंगी तो वो उधर से निकली सुमेरियन उससे निकली है तो खैर इवेंचुअली उनको जो कामयाबी मिली वो उस वक्त मिली जब उन्होंने एप्स के जो ग्रेट एप्स जो है उनके अंदर अपना डीएनए अपना जो नहीं है वो इन्फ्यूज किया और वो ही इसी वजह से कहते हैं कि हम जो नहीं है ये जो सेकंड हमारा क्रोमोसोम है ये इस दुनिया का नहीं है क्योंकि किसी और दुनिया में कहीं और मिलता नहीं एवोल्यूशनिस्ट जो है वो इसको इस तरह कहते हैं कि शायद हमें टाइम के साथ बात यानी कि हमने इन्फ्यूज कर दिया दो डीएनए को और एक डीएनए बन गया क्रोमोसोम 2 बन गया लेकिन सुमेरियन से कहते हैं कि भाई ये जो था ये एलियन क्रोमोसोम है जिसकी वजह से हम मेरे जहन में आती है सॉरी आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ मेरे ख्याल से जहाँ पे ये बात होती है ना कि इंसान की तकलीफ की या वो तो हम इसको बड़े उस अंदाज में देखते हैं कि इंसान की तकलीफ और एडम और ईव का जो किस्सा है
इंटेलेक्चुअली इंसान कब उस पे आया है, जो एक स्पीशी थी जो एक वो था, वो इंटेलेक्चुअली उस लेवल पे कब आया है जब उसने चीजों को समझा। तो सबसे बड़ी जो उसके लिए मैं कहूंगा कि डॉक्टर स्टार अहमद ने एक बड़ी अच्छी इसके ऊपर डिस्कशन की थी, एवोल्यूशन के ऊपर, बड़ी अच्छी चीज है। अगर किसी को समझना चाहे कि भाई किस तरह से एवोल्यूशन लिंक होती है इस्लाम के साथ, तो वो बड़ी अच्छी है। यानी कि लिंक आप दिखाइएगा हमारे वीडियो। हाँ, मैं दिखाऊंगा उसके अंदर लिंक आपको। खैर, तो ये अरुनाकिस की यानी कि वो थी आपको प्रोसेस था, उसके अंदर उन्होंने जो नहीं इसको इन्फ्यूज किया अपने डीएनए को, यहाँ पे जो ग्रेट ऑफ एप्स थे उनके साथ इन्फ्यूज किया। फिर इसके बाद उनके पास एक प्रॉपर स्लेव आ गए जो कि उनके लिए सोना डिक कर सकते, काम करते थे, सही है, काम कर सकते हैं। और आप अगर देखें बहुत सारे सेंट्रल अफ्रीका में बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहां पे बहुत सारी माइंस डिस्कवर हुई हैं, जो कि आज से पता नहीं 12-13 हजार पुरानी जो माइंस है, जब हमने सोचा भी नहीं था कि हम माइनिंग कर सकते हैं, तो उतनी पुरानी माइंस वहां पे डिस्कवर हुई है। तो ये एक तरह से प्रूफ करता है इस थ्योरी को कि हाँ भाई किसी ने जो नहीं यहाँ पे आके पहले भी काम किया है मार्स आके, और फिर इवॉल्व होके फिर ह्यूमंस एक्चुअली, फिर उसके अंदर एलिमेंट आया रिप्रोडक्शन का। फिर उसके बाद जो नहीं आपका यहाँ पे उन्होंने जो नहीं और ह्यूमंस बनाने शुरू कर दिए। एवेंचुअली कहते हैं कि आई मीन एक पॉइंट ऐसा आया कि ह्यूमन जो थे उस जमाने के जो स्लेव्स थे उन्होंने रिवॉल्ट कर दिया, रिवॉल्ट किया और वो जो नहीं अपने गॉड्स जो थे उनके खिलाफ चले गए, उनसे लड़ने के लिए आ गए। तो उस टाइम के ऊपर एक्चुअली जो नहीं है आपका उन्होंने यहाँ से निकलना जो नहीं है, उसके बाद से कोई यानी कि सुमेरियन टेक्स के अंदर आपको नहीं मिलती कि क्या हुआ उसके बाद। हो सकता है वो आए और बोले बड़े पागल के बच्चों तुमने क्या लगाया भाई यहाँ पे, किस तरह चलाते हैं दुनिया क्या। रिसेंटली मैं आपसे वो रिसर्च शेयर करूंगा यार, आपको पता है एक लाहौर में या इस्लामाबाद में कोई पायलट था, उसने बोला यार मैंने कोई अजीब सी चीज देखी है, जब उसने जहाज में उसने कंट्रोल टावर को बताया कि मैंने आसमान में कोई अजीब सा कुछ देखा है। और कराची के पायलट थे, कराची में लैंड करते हैं। हाँ, वो वहाँ पे पढ़ा वो आर्टिकल, वो कह रहा है मैंने आसमान पे कोई अजीब सी चीज देखी है। और ये वो तो खैर पता नहीं वो होगी भी या नहीं होगी या शायद वो बंदा किसी और मूड में रहते हैं ना हमारे, ये तो कहीं और उड़ा होगा। खैर आपके बड़े अच्छे इंटरेस्टिंग टॉपिक है। एक साहब है जकरिया सचिन के नाम से, उन्होंने उनको खैर उन्होंने बहुत सारी बातें की हैं इनके बारे में, सुमेरियंस के बारे में। अब तो खैर वो नहीं रहे, बड़ी किताबें लिखी है भाई उन्होंने, लेकिन एक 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 बहुत बड़ा एरिया है जिसके अंदर बहुत सारे लोग हैं जो कि कहते हैं कि भाई गलत है। एक पूरी वेबसाइट है कि sachinisrong.com, उस पर आप जाए तो उन्होंने प्रूफ किया हुआ है कि वो गलत भी हो सकते हैं। लेकिन खैर जो कुछ भी है बड़ी इंटरेस्टिंग रीड है, अगर कोई पढ़ना चाहे। बन गए जो एक डार्विन को मानते हैं, डार्विन की थ्योरी को, और एक जकरिया वाली जो थ्योरी है। तो ये दोनों थ्योरी वाली हमारे यहाँ जो हर जगह दो ग्रुप बन जाते हैं ना, तो ये मगर यार ये इंटरेस्टिंग चीज है, हमारे लोगों को ये समझनी चाहिए साइंस में, स्पेशली हमारे पाकिस्तानी को, कि इस तरह की चीजों पर जरा रिसर्च करें इंसान के डीएनए पे ये है क्या और किस तरह से है। करने के लिए, क्योंकि अगर आप उसके बारे में पढ़ें, एक अरसे तक हमारे साइंस ही कहती थी कि भाई आदमी जो होता है वो एक्स वाई क्रोमोसोम कैरी करता है और जो है वो एक्स एक्स करती है, और जो जेंडर होती है बच्चे की वो आदमी के पास से आती है क्योंकि वो एक्स वाई क्रोम करता है। काफी अरसे तक साइंस कहती, अब वो भी रॉन्ग हो गया। एक्चुअली बहुत सारी ऐसी चीजें, ऐसी औरतें निकली जिनके पास एक्स वाई था, और बहुत सारे आदमी ऐसे निकले जिनके पास एक्स एक्स था। तो अब मैंने आपका टाइम के साथ साथ जो नई चीजें जो नई लोग डिस्कवर करते रहते, लेकिन इट्स वेरी इंटरेस्टिंग रीड। अगर आप अनुनाकिस के बारे में पढ़ना चाहें तो सचिन के आपके बहुत सारे काम आपको मिल जाएगा, जिसके अंदर उसने 3 या 4 किताबें लिखी है इसके ऊपर और बड़ी मजे की है। और आप जब उसको पढ़ रहे होंगे ना, आप सोच रहे होंगे यार ये तो वाकई में हो सकता है, तो वाकई में हो सकता है जिस तरह से उसे, लेकिन उसकी अपनी थ्योरी को प्रूफ करने के लिए वो हमेशा जो नहीं, वो जो क्ले टैबलेट्स हैं जो कि सुमेरियन की तरह 20,000 टैबलेट्स मिली है, वो उसका सहारा लेता है हमेशा। आप सोचें यार 20,000 टैबलेट्स के अंदर कुछ ना कुछ तो लिखा हुआ। हम जो मैं तो यही सोच रहा था यार कि जो हम टैबलेट्स में पुरानी जो उसमें देखते हैं इजिप्शियन, उसमें भी आप देखें वो
बनी हुई होती है, कुछ अजीब अजीब किस्म की शक्लें, और ये आज से कोई 1000 साल बाद, 500 साल बाद भी, 200 साल बाद भी कोई रिसर्च करेगा, हम जो इमोटिकन्स जो भेजते हैं ठीक आप सोचें यार, वो कहेंगे किस लैंग्वेज में बात करते थे, कि एक बंदा गुस्सा और एक बंदा एक्साइटमेंट और एक बंदा लाफ्टर और इस तरह। लेकिन मसला ये कि हम लोग वो सब कंप्यूटर बना रहे हैं, और अगर हमारी सिविलाइजेशन खत्म हुई तो ये नहीं आपको कंप्यूटर के साथ चली जाएगी वो चीज को, ना हम ये करते हैं दिस इज लाइक, तो लोग कहेंगे यार ये क्या निशान था इनका और ये क्या था, तो दिस लाइक, पूरी कहानी उन्होंने मार्टिकन्स में लिखी हुई है, पूरी कहानी मार्टिकन्स में लिखी हुई है कि हाँ भाई ये हंसी हो जा, ये गया उधर गया, तो ये एक इंटरेस्टिंग चीज है कि हो सकता है कि अगर हम दुनिया कभी ये सिविलाइजेशन खत्म हो, अर्थ पे दुनिया रिसेट का बटन एक दफा दोबारा दबे, होगा दबेगा, हम लोग दबा रहे हैं, ऐसे हम खुद दबा रहे हैं, हम जा रहे हैं उस तरफ है। हम लोग जा रहे हैं। कमिंग बैक टू द टॉपिक, अनुनाकी जो सुमेरियंस, सुमेरियंस जो नहीं आपको उनके अगर टेक्स्ट को आप मुताला करें तो बहुत सारी चीजें आपको ऐसी नजर आएंगी, आदम और ईव का, हजरत आदम और बीबी हव्वा का किस्सा उसके नजर आएगा आपको, जो कि गार्डन ऑफ ईडन के जो है। अच्छा, एक बड़े स्कॉलर है, उन्होंने गार्डन ऑफ ईडन तलाश करना शुरू किया था दुनिया के ऊपर, तो आखिर में आपने वो सुना ना वो बेबीलोन के जो हैंगिंग गार्डन्स हैं, एग्जैक्टली तो उन्होंने ये बोली कि भाई बोला कि उन्होंने सब रिसर्च करने के बाद उन्होंने ये बोला कि भाई यहाँ पे गार्डन ऑफ ईडन था। और अगर आप सोचें इस बात को सुमेरियन के टेक्स्ट को देखें तो सुमेरियन के टेक्स्ट के अंदर भी वो कहते हैं यहाँ पे ही आदम और ईव का जो ये किस्सा हुआ है, और आप अगर बोलें कि भाई ये इस जगह को क्यों चूज किया गया, तो जिस तरह मैं शुरू में बात कर रहा था ना वो आइस कैप्स थे और सब जगह दुनिया आपको बर्फ ही बर्फ थी, तो ये जो रीजन है टर्की और इराक के बीच में जो ओवरलैप हो रहा है वो एरिया, ये सबसे खूबसूरत एरिया था उस जमाने में रहने के लिए, और यहाँ पे हरियाली थी और ये था। खैर अब वो अब फिर लोग जो इसको रिलीजियस पॉइंट ऑफ, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि मैं गया हूँ वहाँ पे यार, श्रीलंका में एटम स्पीच जो है वो बड़ी यार स्पिरिचुअल और उस तरह की जगह है, और अच्छा। मैं बड़ा हैरान था वहां जाके। अच्छा, वहां पे हमारे जितने भी आप कह लें जितने भी रिलीजन है वो सब अपने हिसाब से उस जगह को मुकद्दस मानते हैं, वो कहते हैं जी बुद्धिज्म वाले अलग और क्रिश्चियंस अलग और सभी उस जगह को मुसलमान हम लोग उस जगह को। आपको पता है ना वो जो था, आई मीन आपका एरिया जो था वो पहले वो जगह वो बिल्कुल हाँ वो मेनलैंड थी, पहले वो आइलैंड नहीं था, वो मेनलैंड थी, और बल्कि नासा ने एक कुछ तस्वीरें खींची थी जिसमें वो एंशियंट जो ब्रिज है जो कि उसके दरमियान था वो भी उन्होंने जिन्हें आपको डिस्कवर किया। खैर, अनुनाकीस, अनुनाकीस और सुमेरियंस बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। अगर कोई चाहे इस पर डिटेल्स में जिन्हें पढ़ना तो सचिन की जिन्हें वर्क को पढ़े, बहुत सारे काम उसके अंदर उसने उन्होंने किया है, और ये बड़ा इंटरेस्टिंग काम किया, इंटरेस्टिंग काम है बिल्कुल, समझना चाहिए चीजों को और जरा अपने स्क्रिप्चर से भी रिलेट करना चाहिए। स्क्रिप्चर क्या मतलब हमारी अपनी जो मुकद्दस किताब है कुरान से हमें रिलेट करना चाहिए, उसमें जो बातें लिखी हुई कितनी सच कितनी सच्ची हैं और कितनी हक पर मबनी है और कितनी करीब है उस एक्चुअल हकीकत के साथ। आप देखें अगर आप ग्रीक फिलोसफीज जितनी भी उठा लें, मैं पढ़ रहा था सबसे पहला फिलोसोफर इस दुनिया में कौन था, तो उसका नाम था थेलीस। वो थेलीस जो था उसको लोग उस जमाने में पागल समझते थे और वो कहते थे वो पागल क्यों था, क्योंकि वो क्वेश्चंस करता था हर किसी से कि मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से आया हूँ और मैं कहाँ जाऊँ, उसका ये तीन सवाल होते और वो उन तीन सवालों के ऊपर लोगों से बाजार में रोक रोक के पूछता था कि तुम कौन हो, तुम कहाँ से आए और कहाँ जाओ, और बड़े गहरे सवाल है अगर ये सोचा जाए तो, बड़े गहरे सवाल। और उस पर फिर वो बहुत सारी प्री सोक्रेटिक, अगर आप उसमें जाएं प्री सोक्रेटिक एरिया जो था सोक्रेटिस से पहले का, तो उसमें बड़ी मजेदार उन्होंने फिलोसफीज इस तरह की दी है कि एक ने कहा कि जी सब कुछ जो है वो आग से बना है, एक ने कहा सब कुछ पानी से बना है, एक ने कहा सब कुछ एक ऐसी चीज से बना है जो हर जगह मौजूद है,
तो ये बातें हमेशा से रही हैं और मेरे ख्याल से हमेशा तक रहेंगी। हमारे पोते नवासे भी इन चीजों पे इसी तरह रिसर्च कर रहे होंगे और सोच रहे होंगे कि यार ये है क्या। तो चलिए आप काफी इंटरेस्टिंग ये बात रही और सुमेरियंस यार ये अच्छा आज भी हिंदुइज्म इसके बाद फिर उस रीजन में हिंदुइज्म ही ज्यादा हो किया रहा और उसमें काफी सारी चीजें जो है वो फिर उधर उस तरह से आ गई जो गीता में लिखी है। मगर अगर आप देखें एक्चुअल ट्रुथ जो है वो हर किताब में अपनी अपने तरीके से बिल्कुल सही लिखा हुआ है। ये शायद लोगों को थोड़ी सी कॉन्ट्रोवर्शियल बात लगे मगर एक्चुअल ट्रुथ जो है ना वो किसी और वर्डिंग में किसी और अंदाज में नहीं, इसके बारे में सचिन से बिलीव करते हूँ। ये कहते हैं कि ये सारी चीजें हमारी मेमोरीज हैं, इसीलिए ये सब किताब मेमोरीज हैं, ये इसी किताबों में इसका जिक्र है, ये उनका कहना है। सचिन से बिलीव करते हैं, कहते हैं कि हजरत आदम का किस्सा, हजरत पीपी, हजरत आदम मेमोरीज हैं डेफिनेटली। एक देखें, एक बात अगर हर जगह बार बार आ रही है तो उसका मतलब है कि उसमें सच्चाई है, उसमें उसका ताल्लुक है ताल्लुक है हब से। आप उसको ये कह के निगेट नहीं कर सकते कि नहीं यार ये जो है ना ये बस पुरानी बातें हैं और ये और वो है और ऐसा कुछ भी नहीं है और फलाना नहीं है कि नहीं है, जो लोग इस तरह की आजकल नहीं। एक मैं कहता हूँ भाई, रूल ऑफ थम ये है, अगर आप स्टूडेंट है तो रूल ऑफ थम ये है कि आप किसी भी चीज को ये ना कहें कि ये बहस के काबिल नहीं है, पढ़ने के काबिल नहीं है। जो स्टूडेंट होता है वो हर चीज पढ़ता है और वो हर चीज समझने की कोशिश करता है, चाहे वो उससे एग्री करे ना करे। तो ये मेरा मैसेज मैं जरूर दूंगा, मैं आपको सुना लूंगा कि भाई चाहे उसे बिलीव करो ना करो, कम से कम पढ़ो जरूर। और एज अ मुस्लिम हमें बहुत रिसर्च करने की जरूरत है, हमें चीजों को समझने की जरूरत है ताकि हम दुनिया के साथ मुकाबला कर सके, हम दुनिया में प्रॉपरली लोगों को जवाब दे सके, उनको समझा सके कि भाई हम क्या कहते हैं, हम भी वही बात कह रहे हैं जो दुनिया में एक्चुअल सच है, जो एक्चुअल ट्रुथ है। हमें ही समझाने की बड़ी जरूरत है एज अ मुस्लिम और हम सच सच तलाश करने की जरूरत है। हमें जनरेशन को ये समझना चाहिए और हमारी जो पुरानी टीचिंग्स है, जो हमारी जो हमारे दीन ने सिखाया है, वो हमें स्प्रेड करना चाहिए, हमें समझाना चाहिए लोगों को। साइंटिफिकली प्रूफ हो सकता है वो सारी बातें साइंटिफिकली बतानी चाहिए लोगों को कि यार एक्चुअली ये बातें ऐसी हैं जो दुनिया को इस पर सोचना चाहिए। इनको पढ़ना, अगर आप पढ़ें तो आपको बड़ा मजा आएगा, अगर ना मजा आए तो पैसे वापस अभी कहानी है कि बहुत मजे की स्टोरीज हैं। और मैं तो मैंने आपका काफी अरसे इसके बारे में पढ़ रहा था और पैसे हम कौन से ले रहे हैं यार, पैसे तो हम ले सही बात, हम तो फ्री में दिखा रहे हैं यार ये सब कुछ है भाई, कुछ सोचो यार, कुछ लो अपने आप को, कुछ अपने आप के अपने इल्म में इजाफा करो, कुछ करो यार। बस यार ये कि जो नहीं आप जो ये रोजो शब्द जो आपके हैं वो लाइट पानी और इन्हीं चक्रों से नहीं निकलते तो बंदा क्या करेगा यार, और दूसरा यार ये भी तो मजबूरी समझो ना आप लोगों की यार, वहां पर लोग बेचारे गरीब उसी में फंसे हुए, उसी में फंसे हुए, आपको फंसा के रखो इनको और जो नहीं है कभी भी सवाल नहीं सोचेंगे नहीं। आपने जो तीन सवाल किए ना अभी, तुम कौन हो, कहाँ से हो, कहाँ जा रहे हो, अगर ये बंदा समझ जाए तो बस उसके बाद जो नहीं है और कोई सवाल रहता नहीं पूछने के लिए। तो कहाँ से आए हो ये पहचानना बहुत जरूरी है सबसे पहले कि तुम कौन हो, क्योंकि अगर आपको की बिगिनिंग मालूम हो तो आपको समझने में आसानी होगी कि आप हैं अपना प्रेजेंट। अच्छा जी मुसाफिर, आज फिर इस पॉडकास्ट को यहीं पर खत्म करते हैं, बिल्कुल मजा आया। ऑलराइट, फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम जो नहीं किसी और इंटरेस्टिंग चीज पर, हम एक बड़े इंटरेस्टिंग मेरे जहन में एक बहुत जबरदस्त चीज ये जो जा रही है ना दुनिया, और ये जो अभी ये पोलर शिफ्ट और ये सारा कुछ जो इस पे करेंगे बात नेक्स्ट का, पहले नेक्स्ट करते हैं हम लोग बात एंड ऑफ वर्ल्ड की। सर्दी क्यों हो गई है पूरी दुनिया में, एकदम गर्मी भी हो गई एकदम से, अभी जिस वक्त यहाँ पे जो नहीं फ्रीजिंग, ऑस्ट्रेलिया में आग लगी हुई है, उधर जो है वो कहाँ पे, वर्जीनिया में, कैलिफोर्निया में, कहाँ पे, शिकागो में, शिकागो में 55 माइनस 55। हाँ जी, भाई हम यहाँ पे रहते हैं, हमारा घर है, मैं अपने घर के बारे में सोचना चाहिए, सही बात करेंगे हम इंशाल्लाह। बिल्कुल, ख्याल रखिएगा अपना।
फिर इंशाल्लाह बात होती है. थैंक यू.